अभी आप लोग को एक चीज़ दिखाते हैं। ये है, ये अभी आया था दुकान में उड़ के, तो गिर गया था, चोट लगा हुआ था इसको। थोड़ी देर इसको रखते हैं, फिर दवाई लगा के इसको फिर उड़ा देंगे। जब तक थोड़ी देर रेस्ट कर लेगा ही। इसको अभी टांग में चोट लगा हुआ है, इसलिए गिर गया था। अभी उड़ उड़ के आया था दुकान में। अभी इसको उड़ाएंगे थोड़ी देर में। इसको जब तक आराम हो जाए फिर इसको उड़ा देंगे। अब इसको उड़ाते हैं, देख सकते हैं अभी ये उड़ेगा। उड़ चुका है, वो सामने जा रहा है, देख सकते हैं।